हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू रूपक टेक यूट्यूब चैनल। आज एक सैमसंग का मोबाइल है, सैमसंग J2। ये मैंने निकाल लिया है, हल्टी से निकाल लिया पीसीबी का। इसका प्रॉब्लम है चार्जिंग नहीं हो रही है। किसी कस्टमर ने दिया था, उसने कहा, मैंने किसी टेक्नीशियन से ले गया था, उन्होंने चार्जिंग का जैक चेंज करने दिया था। उन्होंने चार्जिंग जैक तो चेंज नहीं कर पाया और माइक भी ख़राब कर दिया। चलिए मैं माइक भी लगाऊंगा, डिजिटल माइक। आज तो नहीं लगाऊंगा, मेरे पास डिजिटल माइक है, नहीं लगाऊंगा, लेकिन मैं आपको यूनिवर्सल माइक लगा के दिखाऊंगा कैसे लगाई जाती है, किस तरह क्या क्या करना पड़ता है। चलिए वो सारा बताऊंगा, वीडियो पे बने रहिए। पहले जैक चेंज करेंगे, उसके बाद ये माइक लगाएंगे। माइक मैंने निकाल दी है, डिजिटल माइक लगी हुई थी, देख रहे देखिए, इस पर डिजिटल माइक लगी हुई थी, 2-3 पोल वाली थी, ये 3 पॉइंट बनी हुई है। चलिए इसी में 2 तार वाली यूनिवर्सल माइक लगाएंगे। किस तरह लगाएंगे वो बताएंगे। पहले जैक चेंज कर लेते हैं। पहले जैक कैसे निकालेंगे आज देखते हैं। पहले निकालने के पहले अब इसे पीछे से हिट नहीं करना है, पीछे से हिट करेंगे तो ये पार्ट्स रिमूव हो जाएगा। इसलिए आप इसे आराम सावधानी से करेंगे, आराम से कीजिएगा, टूटने की भी संभावना बनी रहती है। इस चीज़ को बहुत आराम से कीजिएगा। चलिए मैं इसे ऊपर से हीट करूँगा। मैं पहले इसे लिक्विड लगा लेता हूँ। चलिए दिख रहा होगा आपको, अच्छा तो सिर्फ लिक्विड लगा लीजिए, फ्लक्स लगा लीजिए और ऊपर हीट कीजिए। ऊपर से, पीछे से हीट नहीं करना है, इसे ऊपर से हीट करना है। चलिए मैं हीट करता हूँ। ऊपर से हिट करेंगे, ये आपका वो शोल्डर मेल्ट हो जाएगा, निकाल लेंगे, देखिए आराम से निकल। अब सारा पहले उसे वॉश कर लें, साफ कर लेंगे, सारा ये हटा देंगे, जितनी लगी हुई रान को, सोल्ड को डिसोल्ड कर लेंगे। और उसके बाद सारा पिन की वैल्यू माप लेंगे, कंटिन्यूटी क्या आ रही है सबकी, सारी पिन की कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे। चलिए मैं इसे पहले साफ़ कर लेता हूँ, क्लीन कर लेता हूँ पूरा। आइए देखते हैं कि मैंने सारा इसे लगाने से पहले, जैक लगाने से पहले इसे सारा चारों होल क्लियर कर लेंगे। चारों होल क्लियर कर लेंगे। उसके बाद सेम जैक, जैसे जैक निकालेंगे, जिस तरह का जैक निकालेंगे पीसीबी से, सेम उसी तरह जैक डालना है। देखिए ये पुरानी वाली जैक है, नई जैक लेनी है सेम, देखिए सेम लेके इसे सोल्ड कर देना है, इसे पीछे सोल्ड कर देना है, ये इसे सारे पिन्स को सोल्ड कर देनी है। और आपको इस ट्रैक, सारे ट्रैक को ही सोल्ड कर देना है। फिर सोल्ड करने के बाद आप चलिए मल्टीमीटर लेंगे। चलिए देखिए मल्टीमीटर से डायरेक्ट रेंज में सेट कर लेंगे मल्टीमीटर को, रेड प्रोब को ग्राउंड कर लेंगे और आप सारे पिन्स को चेक करेंगे। ये सारा ग्राउंड है, ये ग्राउंड है। चलिए मैं यहीं से चेक कर देता हूँ। ये भी आपका ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है। ये देखिए पॉजिटिव लाइन, देखिए ये इसका ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, ग्राउंड है। चलिए एक ट्रैक ये है, एक ट्रैक ये है, ये भी वैल्यू आ रही है, देख रहे हैं। एक ट्रैक ये भी है, एक ट्रैक है, लास्ट ये ट्रैक है। चलिए ये सारा ट्रैक ओके है, सारा ये ट्रैक। इस चीज़ से आपका सॉफ्टवेयर का काम होता है, चार्जिंग का होता है। सारे ट्रैक अगर कुछ मिस कर देंगे ट्रैक, आपका सॉफ्टवेयर काम नहीं करेगा या चार्जर काम नहीं करेगा। सारे को आपको बोर्ड के साथ इनबिल्ट कर देना है, सारे पिन को अटैच कर देनी है। चलिए मैं इसे लगाकर चेक करता हूँ। आइए देखते हैं किस तरह किया जाता है। देखिए ये सारा पिन को देखिए सोल्ड कर दिया, सारा बोर्ड के साथ अटैच कर दिया, दिख रहा है, एक भी मिस नहीं होना चाहिए। देखिए सब, मेरे पास छोटी आयरन नहीं थी, इसलिए मैं बड़ी आयरन से की, इसे थोड़ा दिक्कत हो रही है करने में, फिर भी सही है। चलिए इधर से भी लॉक कर दिया, देख रहे हैं, साइड भी लॉक कर दिया मैं, इधर भी। चलिए मैं अब चेक करके देखता हूँ पिन वैल्यू क्या आ रही है।
मीटर को डीसी रेंज में सेट कर लीजिए, 20 वोल्ट डीसी रेंज में सेट कर लीजिए। उसके बाद ये पिन डाल लीजिए, उसका चेक कीजिए क्या वैल्यू आ रही है, पिन वैल्यू कंटिन्यूटी कितनी आ रही है। ये पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव, चलिए 4.182 लगभग ये चार्ज का सही आ रही है, चार्जिंग तो कंप्लीट हो गया। चलिए मैं पूरा सेट करके फिर देता हूँ, फिर इससे पहले माइक लगा लेता हूँ, उसके बाद इकट्ठे चेक करूँगा चार्जिंग और माइक। सॉरी माइक लगाने से पहले से बोर्ड को चेक कर लेंगे। मल्टीमीटर को बजर रेंज में सेट कर लीजिए, रेड प्रो ग्राउंड कर लीजिए। चलिए मैं करता हूँ, देख लीजिए। ये माइक डिजिटल माइक लगी रहती है, इस पर टेक्नीशियन ने इसे रिमूव कर दिया है। मैं देख रहा हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये आपका ग्राउंड है, ग्राउंड आ रही है, देखिए पॉजिटिव लाइन आती है, ये ओके है। ये सिग्नल भेजता है, ये ऑडियो सिग्नल के लिए लाइन। चलिए ऑडियो सिग्नल, इसका सिग्नल आपका यहाँ से मिलता है, इसका ट्रैक आपका इस रेसिस्टर से मिलता है। ये देखिए ये वाला ट्रैक यहाँ से, यानी क्लियर है, आपका ट्रैक क्लियर है। ये पॉजिटिव लाइन होगा, ये ऑडियो सिग्नल भेजता है। चलिए इसमें मैं एक डिजिटल माइक लगा के लगाऊँ, सॉरी डिजिटल माइक नहीं लगाऊँ मैं, ये यूनिवर्सल माइक लगाऊँ, 2 तार वाली माइक लगा कर चेक करता हूँ। अब इसे लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको पुरानी बोर्ड से 470 ओम्स से लेके 1.5 किलो ओम्स तक एक रेसिस्टर ढूंढना है, SMD रेसिस्टर। अब बोर्ड से निकाल लेंगे। चलिए मैं बोर्ड से निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं दिखाता हूँ। चलिए मैं इस बोर्ड से निकाल लिया SMD रेसिस्टर। देखिए रेसिस्टर दिख रही है, देखिए बहुत छोटी सी है। इसका मैं वैल्यू माप लेता हूँ। इस तरह का रेसिस्टर होता है, SMD रेसिस्टर इस टाइप का होता है। सारा काला सब रेसिस्टर नहीं, तो उसमें कुछ आपका PF भी होता है, कुछ आपका कॉयल भी होता है, कुछ आपका चलिए पहले बोर्ड में इंस्टॉल कर रहा हूँ। इसे चेक नहीं हो पा रही है, मैं बोर्ड से फिर चेक करूँगा, क्योंकि ये आगे पीछे हो रहा है जब से मैं लगा रहा हूँ। इसीलिए मैं इसे इस 2 पॉइंट में मिला देना है, इस रेसिस्टर को 2 पॉइंट में मिला देना है। अब आयरन की मदद से या तो हॉट गन की मदद से इसे मिला लेंगे। चलिए मैं हॉट गन के माध्यम से मिला लेता हूँ। ईयर कंट्रोल कर लीजिएगा, ज़्यादा ईयर उड़ जाएगा। इतना छोटा है कि आँख से तो पहले दिखता नहीं बढ़िया से, मैं तो कैमरे के आँख से देख रहा हूँ। सेट कर लेंगे, हॉट गन के चिपका लेंगे। दिख रहा है, मैंने चिपका दिया। चलिए देखिए मैंने इसे चिपका दिया इस पर। अब मैं सब चेक करता हूँ। चलिए इसके 2 किलो ओम्स में सेट कर लेंगे मीटर को। अब इसे देखता हूँ, देखिएगा कितना रीडिंग आ रही है। देखिए आ रही है 1.478। अब आसान हुआ पकड़ने में, जब मैं इसे करता तो वो उछल जाता था, इसीलिए चेक नहीं हो पा रहा था। इसलिए मैंने बोर्ड पे ही लगा के चेक कर दिया। चलिए देखिए ठीक है। अब मैं माइक को इसके लिए, अब माइक को क्या है, इसको ग्राउंड में, ये ब्लैक प्रॉप को ग्राउंड कर लेंगे। ब्लैक प्रॉप को ग्राउंड कर लेंगे। रेड वाली इस पर इस साइड लगानी है, इधर नहीं लगानी है आपको, रेड को इस साइड लगानी है। ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये छोटा छोटा ट्रिक है, इसे साफ कर लेते हैं। अब देखिए, अब ये ब्लैक को मैं ग्राउंड कर दिया और इस साइड मैंने पॉजिटिव ले लिया। रेसिस्टर के आप बाईं ओर ले रहे हैं, रेसिस्टर की बाईं ओर पॉजिटिव कर देना है, पॉजिटिव लाइन को लगा देना है। अब मैं सारा फिटिंग करके चेक कर देता हूँ क्या सही हुआ क्या नहीं मेरा माइक। ये मैंने यूनिवर्सल माइक लगाया, मेरे पास डिजिटल माइक था, फिर भी मैं इसे मैं एक्सपेरिमेंट के तौर पे मैं इसे लगा कर रहा हूँ कि हो रहा है या नहीं। चलिए देख लेता हूँ। मैं
मैंने पीसीबी को बॉडी में फिट कर लिया। अब मैं इसे चार्जिंग चेक करता हूँ, चार्जिंग वर्क कर रहा है या नहीं। मैंने बैटरी सेट कर लेता हूँ। उसका माइक भी चेक करना है। चलिए चार्जिंग केबल को मैं इंसर्ट करता हूँ, देखता हूँ हो रहा है या नहीं। बैटरी फुल्ली ड्रेन है, देखते हैं हो रहा है कि नहीं। चलिए चार्ज ले रही है, चलिए ले रही है, 0% है। उससे चार्ज होने दीजिए, उसके बाद मैं इसका ऑडियो चेक करता हूँ। अब चार्ज लेना शुरू किया है, अभी 1% चार्ज नहीं है। देखते हैं ऑन हो रहा है कि नहीं। सैमसंग गैलेक्सी J2। अब आइए देखिए चार्ज भी हो रही है। देखिए चार्ज का सिंबल दिख रही है, देखिए ब्लैक। चार्जिंग सॉल्यूशन हो गया। चलिए अभी बैटरी ट्रेन है, इसे डालने इंसर्ट करिए। अब इसका मैंने माइक लगाया था, यूनिवर्सल माइक। अब मैं चेक करता हूँ, माइक को चेक करता हूँ। अभी तो मैंने सिम लगाया नहीं है, मैं अब इसे वॉइस रिकॉर्डर से चेक कर लेता हूँ। हेलो माइक टेस्टिंग, हेलो माइक टेस्टिंग, हेलो माइक टेस्टिंग, हेलो। चलिए देखते हैं माइक वर्क कर रहा है कि नहीं। चलिए वॉइस आ रही है आवाज़, माइक भी वर्क करने लगा। चलिए सिंपल सा ट्रिक अपनाइए, आप लोगों का भी हो जाएगा। अगर आप लोगों के पास ऐसा केस आता है, अगर डिजिटल माइक आपके पास नहीं है, तो आप यूनिवर्सल माइक को लगा सकते हैं। किस तरह लगाना वो तो सीख ही गए, और चार्जिंग जैक किस तरह लगाना वो भी जाने के। चलिए फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप सभी को प्यार भरा नमस्कार।